अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम है अब्बास और आप देख रहे हैं टेक्निकल अब्बास डोगर यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका मोबाइल गलती से पानी में गिर जाता है या बारिश का पानी आपके मोबाइल में चला गया, उसके स्पीकर में चला गया, या आपके मोबाइल के स्पीकर में धूल मिट्टी वगैरह चला गया और आपका मोबाइल का स्पीकर जो है लो हो गया, उसकी आवाज़ जो है वह स्लो हो गई है। तो अगर आपके मोबाइल का स्पीकर काम नहीं कर रहा तो अब आपको जो है बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको जो है कोई ख़र्चा नहीं करना पड़ेगा। आपने सिर्फ़ एक एप्लीकेशन जो है डाउनलोड करनी है। उससे जो है आपका स्पीकर दोबारा से बहुत अच्छे से जो है चलना शुरू हो जाएगा। एक बार आप इसको जो है ज़रूर ट्राई करें। अगर दोस्तों फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर दोस्तों आप बाहर जाके उसको जो है रिपेयर करा सकते हैं। लेकिन एक बार इसको जो है ज़रूर ट्राई करें। जो एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ उस एप्लीकेशन का जो लिंक है वह मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप जो उसको वहाँ जाकर इंस्टॉल कर सकते हैं। चलो मैं उस ऐप्स को ओपन करता हूँ। उस ऐप्स का नाम है स्पीकर क्लीनर। ये वाली ऐप्स है स्पीकर क्लीनर। आपने इसको इस तरह ओपन करना है। तो ये देखिए हमारी जो ऐप्स थी वो ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आपको जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। आप नीचे यहाँ पर देखें मोड 1 मोड 2 लिखा हुआ है। आपने मोड 1 पर पहले सेलेक्ट करके इसी तरह आपने स्टार्ट क्लीनिंग पर जो है क्लिक कर देना है। जब आप स्टार्ट क्लीनिंग पर क्लिक करोगे तो ये देखें हल्की सी वाइब्रेशन कर रहा है मेरे मोबाइल को, मतलब कि स्पीकर से आवाज़ आ रही है वाइब्रेशन की। ऊपर आप नंबर देख सकते हैं जो चल रहे हैं, ये 1 से लेकर 100 तक चलेंगे। इसी तरह आपने दोबारा मोड 2 पर यहाँ पर क्लिक करके दोबारा इसको स्टार्ट क्लीनिंग पर क्लिक कर देना है। तो आप देखें थोड़ी ज़ोर से आवाज़ आ रही है। उसके बाद ऊपर यहाँ पर आ लिखा है एयर स्पीकर। अगर एयर स्पीकर के अंदर कुछ होगा तो आपने इसके ऊपर क्लिक करके दोबारा स्टार्ट क्लीनिंग पर क्लिक कर देना है। अगर आपके मोबाइल के अंदर कुछ भी होगा, धूल मिट्टी बारिश के पानी वगैरह, तो आपका मोबाइल का स्पीकर जो है बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, पहले की तरह जो है चलना शुरू हो जाएगा। आपने इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना है। अगर इस ऐप से ठीक हो जाए आपका स्पीकर तो ठीक है, तो अगर फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर आप जो है इसको रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन आपने एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना है। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ज़रा इस तरह की वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।